ये जो है वो एसी है 110 का, जो कि बहुत सारे लोगों की रिक्वायरमेंट होती रहती हैं। और ये विंडो के अंदर जो है वो लगता है, ये विंडो टावर है ये। ओके, ये कह रहे हैं कि ये विंडो टावर है, ये आप देख सकते हैं। ये विंडो टावर है इसके, तो अगर जिनको चाहिए तो वो देख सकते हैं। और ये इलेक्ट्रा वालों का जो है ओरिजिनल मेड इन जापान कूलर है, ये एयर कूलर जिसे कहते हैं। ये कूलर है, इसके 2-3 जो है वो ये इलेक्ट्रा मेड इन जापान वर्किंग कंडीशन में। इसके मॉडल नंबर है, ये इसका एम्पेयर है।